खांसी हो और वो बहुत ज़्यादा टाइम तक चले तब क्या करना चाहिए? अपामार का कांटा किसी भी तरह की पुरानी से पुरानी खांसी में बहुत लाभदायक है। करना क्या है, इसको आप तवे पर जला लें और इसकी भस्म बना लें। इसका आधा चम्मच चूर्ण दिन में 3 बार 1-1 चम्मच शहद के साथ मिला करके चटा दें। कितनी भी पुरानी, कितनी भी ज़्यादा खांसी हो, बहुत तेज़ी से रिज़ल्ट आता है इसका। और हर तरह की खांसी के ऊपर, बलगम वाली, सूखी खांसी, हर तरह की खांसी में ये बहुत ज़बरदस्त लाभ करता है। अदरक का प्रयोग करें, हर समय मुंह में अदरक चूसते रहें। तो ये मुंह में अदरक चूसना बहुत विशेष लाभदायक है। और दूसरी क्रिया है कुंजल क्रिया। जग भर के पानी का पीना है और उसको वॉमिट करना है, जिससे कि हमारा पूरा ये जो भोजन नली है, श्वास नली है, चेस्ट है, हमारा आमाशय है, पूरी तरह से कफ से मुक्त हो जाए और सारा कफ बाहर निकल जाए।